एसी में कूलिंग कम नहीं होता, 16 डिग्री में ही अटका हुआ है। जरा देखना कि ये एसी का प्रॉब्लम है या रिमोट का प्रॉब्लम है। जरूर देखूंगा। आपके एसी का कूलिंग कम करना है, यही है ना? यूं आलिल हुआ है। होना ही था, अंदर के वायरों को चूहे कुतर गए। एसी गैस को खाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया था क्या? एकदम खाली हो गया है। कूलिंग कम करने के लिए उसमें वाटर हीटर रखा है। स्पेयर पार्ट्स, सर्विसिंग सब मिलकर इतना हुआ है।